तो दोस्तों आइए जानते हैं 5 जीवों के बारे में जिनकी आवाज़ आपके कान के पर्दे फाड़ सकती है। नंबर 1 दोस्तों, जीवों में सबसे ज़्यादा तेज आवाज़ वेल्स की होती है। जीव विज्ञानियों के मुताबिक वेल्स 230 डेसिबल तक की आवाज़ निकाल सकती है। नंबर 2 भूमध्य सागर में पाया जाने वाला टाइगर पिस्टल श्रिम्प 200 डेसिबल तक की आवाज़ निकाल सकता है। नंबर 3 ग्रीन ग्रोसर की आवाज़ 135 डीबी तक तेज आवाज़ हो सकती है। खास बात यह है कि सन्नाटे में इसकी आवाज़ 1 मील तक दूर सुनी जा सकती है। नंबर 4 बुलडॉग बैट बुलडॉग की प्रजाति अपने दम से भौंके तो 140 डेसिबल तक आवाज पहुंच जाती है, जो मनुष्यों के लिए घातक है। नंबर 5 काकापो, ये उल्लू की तरह दिखने वाली तोतों की प्रजाति है जो न्यूजीलैंड में पाई जाती है। इसकी आवाज 125 डेसिबल तक हो सकती है।